હેલો ફ્રેન્ડ્સ આજે આપણે ધોરણ આઠ હિન્દી વિષય પાઠ બે કચ્છ કી શેર આ પાઠના આપણે અભ્યાસ અને સ્વાદિયના તમામ પ્રશ્નોનું સરળ સોલ્યુશન જોવા જઈ રહ્યા છીએ આ વિડીયો તમને પરીક્ષામાં સારા માર્ક્સ મેળવવામાં મદદરૂપ થશે તો પેન અને નોટબુક લઈને તૈયાર થઈ જાઓ વિડીયોને લાઈક કરો અને ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો तो चलो वीडियो शुरू करिए अभ्यास में प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित मुद्दों के संदर्भ में चार पांच वाक्य बोलिए नंबर एक मरुभूमि या रेगिस्तान कारण गुजरात राज्य में स्थित एक विशाल नमक का दलदली क्षेत्र है जिसे अक्सर मरुभूमि या रेगिस्तान कहा जाता है यह विश्व के सबसे बड़े नमक के रेगिस्तानों में से एक है यहाँ की जलवायु शुष्क और गर्म होती है और यहाँ विभिन्न प्रकार के वन्य जीव पाए जाते हैं जो इस कठोर वातावरण के अनुकूल होते हैं। नंबर बे कच्छ के तीन बड़े शहर कच्छ के तीन बड़े शहर गांधीधाम पूज और मांडवी है गांधीधाम कच्छ का सबसे बड़ा शहर और एक महत्वपूर्ण औद्योगिक और व्यापारिक केंद्र है पूज कच्छ जिले का मुख्यालय है और अपने ऐतिहासिक स्थलों और सांस्कृतिक विरासत के लिए जाना जाता है मांडवी एक तटीय शहर है जो अपने बंदरगाह और जहाज निर्माण उद्योग के लिए प्रसिद्ध है नंबर त्राण कच्छ में स्थित धार्मिक स्थल कच्छ में कई महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल स्थित है जिनमें माता नो मठ कोटेश्वर महादेव मंदिर और भद्रेश्वर जैन मंदिर प्रमुख है माता नो मठ देवी आशापुरा को समर्पित एक प्रसिद्ध मंदिर है और यह लाखों भक्तों की आस्था का केंद्र है कोटेश्वर महादेव मंदिर भगवान शिव को समर्पित एक प्राचीन मंदिर है जो समुद्र तट पर स्थित है भद्रेश्वर जैन मंदिर एक महत्वपूर्ण जैन तीर्थ स्थल है जो अपनी सुंदर वास्तुकला के लिए जाना जाता है नंबर चार कच्छ के ऐतिहासिक स्थल कच्छ में अनेक ऐतिहासिक स्थल मौजूद है जो इसके समृद्ध अतीत की कहानी कहते हैं इनमें महल, आयना महल और कच्छ संग्रहालय प्रमुख है प्राग महल अपनी यूरोपीय गौथिक शैली की वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है जबकि आईना महल अपनी शीशे की कामगिरी और कलाकृतियों के लिए जाना जाता है कच्छ संग्रहालय गुजरात के सबसे पुराने संग्रहालयों में से एक है और यहां कच्छ की संस्कृति और इतिहास से संबंधित वस्तुएं प्रदर्शित की गई है अभ्यास में प्रश्न नंबर बे प्रश्न नंबर बे में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए नंबर एक आप अपनी पाठशाला में कैसी यात्रा पर गए हो तो उसका वर्णन अपने शब्दों में कीजिए तो आप जवाब आ रीते लखीश पिछले वर्ष हमारी पाठशाला ने ऐतिहासिक स्थलों की यात्रा का आयोजन किया था जिसमें हम आगरा गए थे यात्रा से पहले हमने आगरा के इतिहास और प्रमुख स्थलों जैसे ताजमहल आगरा किला और फतेहपुर सिकरी के बारे में जानकारी एकत्र की थी आगरा पहुंचने पर सबसे पहले हमने ताजमहल का दीदार किया उसकी भव्यता और सुंदरता ने हमें मंत्र कर दिया हमने आगरा किले की वास्तुकला को भी देखा जिसमें जहागीर महल और खास महल जैसे कई ऐतिहासिक संरचनाएं हैं। फतेहपुर सिकरी में हमने बुलंद दरवाजा और सलीम चिश्ती की दरगाह देखी जहां हमने इतिहास को करीब से महसूस किया यह यात्रा हमारे लिए केवल मनोरंजन नहीं बल्कि एक शैक्षणिक अनुभव भी थी हमने भारत के समृद्ध इतिहास और संस्कृति को समझा और यह यात्रा हमें हमेशा याद रहेगी નંબર બે ની નુના માટે એક પત્ર લખે છે તે તમે વાંચી જજો અને તમારી નોટમાં લખી જજો આ સિવાય પણ ફેરફાર કરીને પણ તમે લખી શકો છો હવે જોઈશું प्रश्न नंबर दिए गए शब्द मिले ऐसी पहेलियों का निर्माण कीजिए तो नंबर एक सितारा सितारा विषय पहली रात में चमकता हूं आसमान में रहता हूं दूर से दिखता हूं बताओ मैं कौन हूं जवाब सितारा नंबर बे हाथी सबसे बड़ा प्राणी हूं मेरी सूंड है लंबी जंगल में रहता हूं बताओ मैं कौन हूं तो जवाब थसे हाथी नंबर त्र चिराग अंधेरा दूर करता हूं तेल से जलता हूं रोशनी फैलाता हूं बताओ मैं कौन हूं तो चिराग इतले के दिवो नंबर चार पाठशाला ज्ञान का मंदिर हूँ विद्यार्थी यहाँ आते हैं शिक्षक पढ़ाते हैं बताओ मैं कौन हूँ तो तस्से जवाब पाठशाला हवे अपने जोशु स्वाध्याय स्वाध्याय प्रश्न नंबर एक શબ્દો કો શબ્દકોષ કે ક્રમે લીખીએ અહીં આપણે કેટલાક શબ્દ આપ્યા છે અને તેને આપણે શબ્દકોશના ક્રમમાં આ રીતે લખવાના છે પ્રશ્ન નંબર બે ઈસ પાઠ મે આ એ પ્રશાસકીય શબ્દો કી સૂચિ બનાકર ઊન કા વાક્ય પ્રયોગ કીજે તો અહીંયા આપણે શબ્દો આપેલા છે અને તેને આપણે વાક્ય બનાવવાના છે પહેલું છે અધિક્ષક मैं दफ्तर में जाकर अधीक्षक से मिला बीजू छे प्रभाग फिल्म प्रभाग आज बंद था वरिष्ठ पटेल जी यहाँ वरिष्ठ अभियंता है पची छे कनिष्ठ हमारे कनिष्ठ अधिकारी योग्य व्यक्ति है અને છેલ્લું છે સચિવ મંત્રીને અપને સચિવ કો સંદેશા ભેજા હવે જોઈશું પ્રશ્ન નંબર ત્રણ નીચે દિયે ગયે વિશેષણો કા વાક્ય મેં પ્રયોગ કીજીએ તો અહીંયા કેટલાક વિશેષણ શબ્દો આપેલા છે અને તેના આપણે વાક્ય બનાવવાના છે નંબર એક દયાવાન विक्रम राजा बहुत दयावान थे नंबर बे मूल्यवान समय मूल्यवान है नंबर त्र कृपालु मोहन शेठ बड़े कृपालु है नंबर चार थोड़ा सा सब्जी में नमक थोड़ा सा कम है पांच मुझे अच्छा मेहुल बहुत अच्छा लड़का है नंबर छ सुंदर उद्यान में सुंदर फूल खिले हैं अने लास्ट में छे प्रिय माँ ने आज मेरा प्रिय भोजन बनाया है प्रश्न नंबर चार दिए गए परिच्छेद का हिंदी में अनुवाद कीजिए तो अँ गुजराती फकरो आपेल छे तेनु आपणे हिंदी આ રીતે કરવાનું છે આ ફકરો વાંચી લેજો એક અડધી વાર્તા આપી છે તેને આપણે પૂર્ણ કરવાની છે એક ગાં થાઉસ ગાંવ મેં એક ગરીબ કિસાન રહેતા દો બેટે થે બડે કા નામ રામુ ઓર છોટે કા નામ હવે આપણે વાર્તા આ રીતે પૂરી કરવાની છે તમે વાંચી લેજો અને તમારી નોટમાં લખી લેજો